दोस्तों ये लड़का नदी के अंदर कुछ ढूंढ रहा होता है, लेकिन तभी इस लड़के को यहाँ एक छोटी सी मछली दिखाई देती है। तो फिर ये लड़का उस मछली को पकड़ लेता है, लेकिन तभी इस लड़के को इस पेड़ में से एक अजीब सी आवाज सुनाई देती है। जिसके बाद ये लड़का जल्दी जल्दी से इस पेड़ को नदी से बाहर निकाल लेता है। तो फिर इसे पेड़ के तने पर काफी सारी मछलियां दिखाई देती है, जिसे देखकर ये लड़का चौंक जाता है। लेकिन असली राज तो इस पेड़ में छिपा था। जब ये लड़का इस पेड़ के ऊपर लगी घास को हटाता है तो उसके अंदर से कुछ निकलता है ऐसा, जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। लेकिन उसे जानने से पहले अगर आप भी अपने पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जब ये लड़का इस पेड़ की घास को हटाता है तो इसके अंदर ढेर सारी मछलियां निकलती हैं। वैसे दोस्तों आप वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, नीचे कमेंट करके जरूर बताना।